अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए आज एक न्यू सेटिंग लेकर आया हूँ जिससे आप लोग व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर उर्दू में चैटिंग कर सकते हैं। बगैर किसी देरी के चलो हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले आप लोगों ने आ जाना है प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर पर आकर आप लोगों ने सर्च करना है इजीली उर्दू कीबोर्ड। इजीली उर्दू कीबोर्ड सर्च करके आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपने इसे डाउनलोड कर लेना है और एक बार चेकआउट भी कर लेना है। मैंने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैं इसे डायरेक्ट ओपन ही करूँगा। मैंने ओपन कर लिया। इससे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा और इधर इंटरफेस आपने पहले स्टार्ट इजीली कर आगे इसे कट कर देना है। कट करके आपने 15 सेकंड का ये ऐड आएगा। आपने इसे भी 15 सेकंड रुक जाना है और इसके बाद इधर कट कर दें। आप कट करके इधर नो थैंक्स कर दें। नो थैंक्स करके आपकी ऐप अब रेडी है। आप इधर कुछ भी सर्च कर सकते हैं, जैसे कि मैं सर्च करता हूँ यू। उर्दू में इसे कन्वर्ट करूँगा। अब ये देखो, अगर आप इसे इंग्लिश में ही रखना चाहते हैं तो इधर आपके दाएं हाथ की तरफ पी के नीचे एक ऑन का निशान होगा। इसे आप लोगों ने ऑफ कर देना है। चलो मैं भी ऑफ कर देता हूँ। मैंने अब फिर जू लिखूँगा। अब देखो फिर से वो अब वही था वही रहा। बस आप लोगों ने भी यही करना है। अगर आप लोग उर्दू में कुछ बोलना चाहते हैं और लिखना चाहते हैं तो आप लोगों ने इधर माइक पर क्लियर करके एक्टिव कर देना है और फिर आप लोग कुछ भी बोलेंगे लिखा जाएगा। वादोकाट नहीं भी लिखा जाता तो आप लोगों ने इधर इसके सेटिंग पर आकर आप लोगों ने इसे परमिशन दे देनी है। ये देखो, मैं परमिशन देने लगा हूँ। इसे आप लोगों ने परमिशन दे देनी है और फिर आप लोग उर्दू कुछ भी बोलेंगे वो उर्दू में भी लिखा हो जाएगा, इंग्लिश में भी। आप लोग अगर इसे ऑन रखते हैं तो फिर उर्दू में लिखा जाएगा, अगर आप लोग ऑफ रखते हैं तो फिर इंग्लिश में लिखा जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। दोस्तों, मैं अगली वीडियो आप लोगों के लिए लाऊंगा जिससे आप लोग कुछ भी लिखोगे उससे वॉइस आप लोगों को तक पहुंचेगी।